आज मेरे पास मकीटा MT 410 मार्बल कटर मशीन रिपेयर होने के लिए आई है, जो बेरिंग आवाज कर रही है। तो सबसे पहले हम बॉडी हाउस या आर्मेचर को बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकाल लेने के बाद वाइकिंग पुदर की सहायता से गरारी को बाहर निकाल लेंगे। जैसे ही हम दोनों बेरिंग को घुमाकर देखेंगे तो ये दोनों आवाज कर रहे हैं कुछ इस तरीके की। आवाज करने के बाद वाइकिंग पुदर की सहायता से 608 का बेरिंग निकाल लेंगे। फिर हम 629 का बेरिंग निकाल लेंगे। फिर हम 608 का बेरिंग लगा करके हैमर की सहायता से सेट कर देंगे। फिर हम 629 का बेरिंग स्टील पिन और हैमर की सहायता से सेट कर देंगे। सेट करने के गरारी को हैमर की सहायता से सेट कर देंगे। एल्यूमिनियम हब के अंदर आर्मेचर को लगा देंगे। लगा देने के बाद बॉडी हाउस में आर्मेचर को लगा देंगे कुछ इस तरीके से। फिर हम इसको चलाकर देखते हैं। ये देखो गाइस, आवाज है बिल्कुल स्मूथ और साइलेंट आवाज आ रही है।